नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मैं आज आपको बताऊंगा सेटनेट प्लस डीएस सिरप का रिव्यू। दोस्तों, सेटनेट प्लस डीएस सिरप बच्चों के लिए है और इसे निर्माण किया है बहुत ही डेलीशियस फ्लेवर में। अगर आपके बच्चों को सर्दी है, खांसी है, बुखार है या फिर छींक आने की समस्या है तो इससे बढ़कर आपको कोई दवा नहीं मिलेगी। बहुत ही बढ़िया सा ये कंपोजिशन है और डिलीशियस स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में अवेलेबल है, जिसके कारण बहुत सारे बच्चे इसे लेना पसंद करते हैं। सेटनेट प्लस डीएस का कंपोजिशन देखते हैं, इसके साइड इफेक्ट्स, यूजेस, बेनिफिट के बारे में जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ। सेटनेट प्लस डीएस में पैरास्टामोल 250 मिलीग्राम है, सिट्रिजिन 2.5 मिलीग्राम है और फेनिलेप्रिन 2.5 मिलीग्राम है। अगर आपके बच्चे का नाक बह रहा है, सर्दी है, छींक आती है, बुखार भी है उसके साथ साथ में, यानी कि फेब्राइल कंडीशन है, तो ऐसी कंडीशन में आपके बच्चों के लिए बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का सेटनेट प्लस डीएस सस्पेंशन है। यूरो के द्वारा निर्मित बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का प्रोडक्ट है, जिसकी कॉस्ट है सिर्फ 80 रुपीज। सिर्फ 80 रुपीज में मिलने वाला ये प्रोडक्ट अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो बच्चे के बुखार के साथ साथ उनकी एलर्जिक सिम्टम्स भी दूर हो जाएंगे। सर्दी के साथ साथ अगर नाक बहता है तो उसके लिए बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का ये सिरप है। मैं इसे खोलकर आपको दिखाता हूँ। इसके साथ बहुत ही बढ़िया सी मेजरिंग कैप है और कहना चाहूँगा ये 60 ml का बोतल है। कांच की बोतल नहीं, फूटने की कोई रिस्क नहीं है। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का इसका टेस्ट है, फ्लेवर है, इसके कारण बच्चे इसे बहुत पसंद करते हैं। इसे बच्चों से दूर रखिएगा, नहीं तो बच्चे पूरी की पूरी बोतल खत्म कर सकते हैं। अगर आप एलर्जिक हो इसके कंटेंट से, यानी कि आपके बच्चे अगर एलर्जिक है इसके कोई भी कंटेंट से, तो इसका इस्तेमाल ना करें। बच्चों के अगर पीलिया है या फिर लीवर डिसीज है तो ऐसी कंडीशन में बच्चों को इसे ना दें। पैरास्टामोल का ओवरडोज ना हो, इसकी जानकारी आपको होनी चाहिए। इसलिए अगर पैरास्टामोल से एलर्जिक है या फिर पैरास्टामोल का ओवरडोज होता है तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। जरा भी इसे इग्नोर ना करिए। डॉक्टर की सलाह से इसका इस्तेमाल करें, डॉक्टर की सलाह से ही इसे ले, क्योंकि इसे लेने के बाद बच्चों को थोड़ा ड्राउजीनेस फील हो सकता है, थोड़ी नींद आने का अनुभव हो सकता है, क्योंकि इसमें सेट्रिजिन है। अगर आपको ये वीडियो और दी हुई जानकारी पसंद है तो लाइक शेयर करना ना भूलिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।